اللهم لك الحمد كما أنت أهله أفعل بنا ما أنت أهله فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة يا رب لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم سلطانك اللہ جل شانہ نے انسان کی طبیعت میں ایک چیز بھر دی ہے, یہ کبھی تنہا نہیں رہے گا. اللہ چاہتا انسان کو انسان سے پیدا نہ کرتا, لوگ گھروں میں بیٹا مانگتے تو دیکھتے کہ صبح ایک بچہ آیا ہوا ہے چھوٹا سا, پھر وہ پلنا شروع ہو جاتا اور پلتے پلتے جوان ہو جاتا. اللہ پاک جل شانہ نے انسان کی طبیعت کو مائل کیا ہے کسی سہارے, کسی آسرے اور کسی ساتھی کی طرف, طبیعت کو مائل کیا. بچہ کا ماں کے ساتھ ایسا مائل ہوتا ہے کہ نو ماہ ماں کے پیٹ میں رہا, پھر بچہ پیدا ہونے کے بعد سب کچھ مل جائے لیکن ماں نہ ملے تو اس کو چین نہیں آتا. یہی بچہ جب بڑا ہو جاتا ہے پھر اسے کچھ سہارا چاہیے, پھر ماں کے سہارے کے بعد ماں ساتھی ہوتا ہے, سہارا ہوتا ہے, پھر اسے ساتھی اور سہارا چاہیے. اس کو اسلام نے کہا کہ اس کی بلوغت کے بعد جلدی شادی کی ترتیب بناؤ, پھر اس کے بعد زندگی کے مسائل اس کے اوپر آتے ہیں, حالات آتے ہیں, سبھی پہ آتے ہیں, بادشاہ ہو یا غنی ہو, فقیر ہو, تنگ دست ہو, کوئی بھی شخص ہو, زندگی کے حالات آتے ہیں. اب یہاں اس کو کسی سہارے کی ضرورت ہوتی ہے, اس سے سفارش کرائی, اس کی منت کی, کھانے کے لیے اس کو چاول, گندم, آٹا, چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. پھر اللہ پاک نے اس کو کسی دوسرے کا محتاج بنا دیا, بڑے سے بڑا مالدار ہو تو بھی محتاج ہے کسی کا, پانی میں محتاج, پینے میں محتاج, کھانے میں محتاج, ایک دوسرے کا اللہ پاک نے ذریعہ بنایا ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ اللہ جل شانہ نے چلایا ہے. ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ ساری چیزیں اس کے پاس ہوتی ہیں لیکن کچھ مسائل زندگی کے ایسے ہوتے ہیں جو ان مسائل کے ساتھ رہتے ہوئے بھی یہ کچھ نہیں کر سکتا, اس کے مسائل حل نہیں ہوتے, اس کی مشکلات حل نہیں ہوتے اور اس کی پریشانیاں دور نہیں ہوتی اور یہ تنہا زندگی گزارنے پہ مجبور ہو جاتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میری زندگی کے مسائل کا کوئی حل نہیں, پھر یہ کوئی سہارا ڈھونڈتا ہے غیبی. ہندو ہے تو مندر پہ جائے گا اور سکھ ہے تو گردوارے میں جائے گا, عیسائی ہے تو کلیسے میں جائے گا, چرچ میں جائے گا. ہر بندہ اپنی عبادت گاہوں کی طرف یا اپنے کسی ایسے اندیکھے مرکز کی طرف جاتا ہے جہاں اسے نظر کچھ نہیں آتا. مندر میں دیوتا نظر نہیں آتا, دیوی نظر نہیں آتی, بظاہر انہوں نے دیوتا اور دیوی کی ایک شکلیں بنائی ہوئی ہیں, نظر نہیں آتا لیکن ان کا عقیدہ ہے کہ یہاں سے ہوتا ہے. کلیسا میں, چرچ میں یسوع مسیح اور خداوند کے چوپان نظر نہیں آتے, اب انہیں ان کا یقین ہے کہ یہاں سے کچھ ہوتا ہے. وظائف میں اللہ نظر نہیں آتا
نماز میں ڈائریکٹ اللہ نظر نہیں آتا، ہمیں یقین ہے کہ اللہ ہے. انسان جب عاجز آ جاتا ہے، پریشان ہوتا ہے، اور زندگی کی ساری ترتیبیں اور سارے اسباب کر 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 کے وہ تھک جاتا ہے، بالکل تھک جاتا ہے، وہیں اسے کچھ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی ایسی چیز مجھے چاہیے، اندیکھی طاقت ہی میرا کام اب کر سکتی ہے. پوری کائنات میں رب کی ذات پہ سب متفق ہیں، اللہ پاک کی ذات پہ سب متفق ہیں. اس اندیکھی طاقت کو حاصل کرنے کے لیے پھر انسان 100 کوششیں کرتا ہے اور کہتا ہے کہ شاید میری ضرورتیں یہاں سے پوری ہو جائیں اور میری مشکلیں حل ہو جائیں. ان اندیکھی طاقتوں کے لیے کوئی چڑھاوے چڑھاتا ہے، کوئی گھنٹیاں بجاتا ہے، کوئی کیا کرتا ہے، کوئی کیا کرتا ہے. لیکن سارے سہارے سارے اسباب وہ کہتا ہے فلاں سے ہوتے ہیں، لیکن اصل کرتا اللہ ہے. مسلمان کی زندگی میں اللہ جل شانہ نے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہوئی، آپ تشریف لائے، ربیع الاول کی مبارک ساعتوں میں، ربیع الاول کی مبارک گھڑیوں میں آپ تشریف لائے، اور ربیع الاول کی ان مبارک گھڑیوں میں آپ کی آمد باسعادت، ایک ایسا احسان ہوا آقا کی آمد کی برکت سے، اور ایک ایسا احسان ہوا، وہ احسان یہ ہوا کہ آقا تشریف لائے اصل میں مسائل کے حل کے لیے. حضور تشریف لائے اصل میں مسائل کے حل کے لیے. قومیں، انسانیت مشکلات اور مسائل میں گھری ہوئی تھی. انسانوں نے انسانوں کو ستایا ہوا تھا اور انسانوں کو جنات نے بھی ستایا ہوا تھا، کیونکہ جنات ہم سے پہلی قوم ہے، یہاں ہم سے پہلے جنات بستے تھے، اب بھی ہیں، لیکن وہ ہم سے پہلے تھے اور بہت ستاتے تھے. دور جہالت میں آقا کی آمد سے پہلے جنات کے انوکھے واقعات تاریخ کی کتابوں میں، تفسیر کی کتابوں میں ملتے ہیں، انوکھے واقعات ملتے ہیں کہ وہ کس طرح ستاتے تھے. اور پھر جنات عجیب کام کرتے تھے، اپنی عبادت کرواتے تھے کسی درخت میں. یہ لات اور عزا یہ کسی وجود کا نام نہیں. کسی درخت میں جنات کیا کرتے تھے، چلے جاتے تھے اور اس درخت کو پھر اس کے اندر سے آوازیں دیتے تھے، نکالتے تھے اس کے اندر سے آوازیں، اور پھر انوکھے انداز، انوکھی چیزیں، اور وہ ماننے پہ مجبور ہو جاتے تھے. میں ایک جگہ گیا، وہ ایک غیر شرعی عمل کرتے تھے دیہات والے، کہتے تھے کہ اگر ہم یہ نہ کریں تو ہماری فلاں چیز مر جاتی ہے، ہمارا فلاں نقصان ہو جاتا اور واقعیت ہو جاتا تھا. اس کی بنیاد وہ جناتی چیزیں تھیں جنہوں نے ان کو کفر کے اس عمل کے کرنے پہ مجبور کیا ہوا تھا، وہ جناتی چیزیں تھیں. جب ان کو اعمال بتائے اور اللہ کی ذات پہ یقین اور بھروسہ دیا اور کہا کہ انشاءاللہ اب نہیں ہوگا، نہ ہوا، حیران ہوئے، یہ کیا؟ تو میں نے ان سے عرض کیا کہ یہ شیطانی چیزیں تھیں جنہوں نے آپ کو اس غیر شرعی عمل پہ مجبور کیا ہوا تھا، مجبور کیا ہوا تھا. انسان زندگی میں سہارا چاہتا ہے اور چھت چاہتا ہے،
सहारा झोपड़ी की शक्ल में है, लाठी की शक्ल में है, लिबास की शक्ल में है, गिजा की शक्ल में है, रोशनी की शक्ल में है। वो चाहता है चांद की चांदनी ज्यादा देर होना तो भी उगता जाता है, और सूरज की रोशनी ज्यादा हो तो भी उगता जाता है। फिर ये इंसान सारे सहारों से, सारी उकताहटों से एक वक्त होता है मजबूर हो जाता है, इसे कोई मंजिल नजर नहीं आती, इसे कुछ रास्ता नजर नहीं आता, कहते क्या करूं। रबीउल अव्वल की इन मुबारक सातों में मेरे आका की आमद पे वो रास्ते मिले, वो मंजिलें मिली, वो हकीकतें मिली, वो रास्ते मिले, वो मंजिलें मिली, वो हकीकतें मिली, जिनको कौमें सदियों से तलाश कर रही थी। और फिर कौमों ने महसूस किया कि हमें मंजिल मिल गई, मसाइल का हल मिल गया। मैंने अभी अर्ज किया इंसानों को इंसान सताते थे सदियों चलने वाली जंग के साथ, और जिसकी लाठी उसकी भैंस का ताल्लुक आपने किताबों में पढ़ा, इस बात का ताल्लुक था कि ताकतवर सबको कुचल देता था और उसके पास बेचारे के पास कोई रास्ता नहीं था। जुल्म का आलम यह था कि अबू हुरैरा रजी अल्लाह फरमाते हैं कि मेरी जो मैं एक खातून का गुलाम था और वो मुझे कहती थी चलते ऊंट पे चढ़ नंगे पांव चल, ऊंट तेरे लिए मैं नहीं रोक सकती, चलते ऊंट पे चढ़, और पत्थर की सख्त चट्टानों पे जहां गर्मी से पत्थर भी पिघल जाए उस पर नंगे पहुंचा। गुलामों के साथ, इंसानों के साथ, गरीबों के साथ, यानी इंसान इंसान को ऐसे कुचल रहा था और जिन्नात ने इंसानों को मजीद कुचल दिया। फिर जिन्नात की आपस में जंगें होती थी, उसके वाकयात हैं किताबों में। जब ये कुछ था तो इसीलिए कदम कदम पे दुआओं का निजाम चला, ये जो मसनून दुआएं हैं ना कदम कदम पे, इसलिए है। मेरे आका की शफ़क़त और रहमत उम्मत के लिए ऐसी कि ये बंदा खाने बैठा है कहीं ऐसा ना हो इसके खाने में कोई जहर ना मिला दे। अब तो ना सोए, बड़ी लंबी रात गुजारी, कहीं ऐसा ना हो कोई इसके खाने में देखी जहर तो ये देख सके, अनदेखी जहर तो ये देख ही ना सके। एक चुपके से पुड़िया मिला दे, स्प्रे कर दे, हम वो मैट्रिक में ना पता नहीं ये फिजिक्स में था या केमिस्ट्री में था, कार्बन मोनोऑक्साइड होने के जी कोयले से निकलती है, किसमें था केमिस्ट्री में था, भूल गया। हमारा एक क्लास फेलो था, वो कहता मैं किस तरह इसको इकट्ठा करके ना हमारे पड़ोसी हमें तंग करते हैं कि घर में फेंकता हूं मर जाए, कार्बन मोनोऑक्साइड कोयले वगैरह से। तो सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला सल्लम ने उम्मत के लिए सोचा कि अब ये खाना खा रहा और कहीं ऐसा ना हो इस खाने में कोई जहर ना मिला दे। तो आपने क्या फरमाया, भाई अपनी हिफाजत का निजाम कर, खाने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़, वरना तू देखेगा ही नहीं अनदेखी जहरें तेरे खाने में मिल जाएंगी जिन्नात और शयातीन के जरिए। आका तशरीफ लाए, खाना खा रहे, कुछ शामिल हुए और उसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ी या बिस्मिल्लाह वाला बरकतुल्लाह नहीं पढ़ी, और हुजूर मुस्करा दिए कि या रसूलल्लाह आप क्यों मुस्कराए। तो आपने फरमाया मफहूम है, एक साहब आए थे उन्होंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी थी, खाने में शामिल हुए, शयातीन जिन्नात वो भी इंतजार में थे,
वो साथ शामिल हो गए। जब वो शामिल हो गए तो उसके बाद उसको याद आया कि मैं तो जो खाने वाला था मैंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, तो उसने पढ़ ली बिस्मिल्लाह अव्वल हो आखिर। तो मैंने आंखों से देखा कि जिन्नात और शयातीन ने काय की, इतनी काय की कि उनकी आंखें बाहर आ गई। इस बात में मुझे हंसी आ गई। अब मिजाज नबूवत यह है, आका की रबीउल अव्वल में आमद की बरकात है, ये मिजाज नबूवत यही है कि इस बंदे को जहर से बचाओ। अपना जो हुआ ये हमदर्दी का राज है, इसको जहर से बचाओ। और जहर यही है, इसको खाने के ऊपर एहतियात करा लो। ठहर जा, तेरे खाने पे हाथ बढ़ रहा, एक मिनट ठहर जा, चंद लम्हों के लिए बस ये पढ़ ले, समझ ले कि तू अब खाने की जहर से बच गया। अच्छा, तू घर में जा रहा, तू घर में चाहता है झगड़ा ना हो, लड़ाई ना हो, चैन रहे, सुख रहे, सुकून रहे, आपस में प्यार मोहब्बत उल्फत चाहत राहत रहमत बरकत आफियत अता शफकत मरम्मत मोहब्बत मवद्दत मरजाइयत, यस घर में रहे, क्या जा अस्सलामु अलैकुम घर में कह ले, घर में समझ ले जिन्नात और शयातीन, घर में कह ले, घर में समझ ले जिन्नात और शयातीन के लिए लॉक लग गया है, और तू घर में अब सुकून से रहेगा। घर में जाके सिर्फ चंद लफ्ज कह ले अस्सलामु अलैकुम, बस ये मेरे आका की शफकतें हैं। आपकी आमद बसआदत, यह है रबीउल अव्वल की बरकत, और आपकी आमद बसआदत और उसके समरात कि आका ने मेरे आपके लिए पल पल कदम कदम, क्यों अल्लाह ने उनको आंखों से दिखा दिया था, उन्होंने आंखों से दुश्मनों को, और दुश्मन कौन से, अनदेखे दुश्मन, कौन से दुश्मन, अनदेखे दुश्मन देख लिए थे, मैंने आपने देखे नहीं। उनकी हिफाजत के लिए अल्लाह पाक का निजाम है कि इस कदम पे ये दुआ पढ़, खाना खाया अल्लाह का निजाम है, सबको हमाम टॉयलेट की जरूरत, अब हमाम में जाते हुए इंसान को मजबूरन अपने बदन से कपड़ा हटाना पड़ता है। अब इसे बज़ाहिर हमाम में खूबसूरत टाइलिंग, बेहतरीन शावर, लाजवाब किस्म के नक्श और निगार नजर आए, ऐसी टाइलें कि खुद इसका चेहरा भी उसमें नजर आए, ख्याल कर तो जंगल में है या बंगले में है, कोठी में है या कोठे में है, तो वीराने में है या आस्ताने में है। ठहर जा, हमें अब तेरी हिफाजत चाहिए, हमें तेरा तहफ्फुज मतलूब है, तो ये दुआ पढ़ ले। तुझे पता नहीं यहां फैमिलियां रहती हैं, फैमिलियां खुबस और खबाइस, खुबस कहते हैं मुजक्कर को और खबाइस कहते हैं मुअन्नस को। हाँ, फैमिलियां यहां रहती हैं शयातीन जिन्नात की, ऐसा कर तेरी हिफाजत चाहते हैं, अगर तूने ये दुआ ना पढ़ी नाजायज गुनाहों में, बदकारी की नजरों में, बुरे वसवसों में, अनोखी परेशानियों में, झगड़े लड़ाई में, हाई ब्लड प्रेशर टेंशन में, एंजाइटी स्ट्रेस में, जिंदगी की नाकामियों में, और हर वक्त परेशानियों में, खुदकुशी के जज्बात में तो मुब्तला कर देंगे ये चीजें शैतानी तुझे, ख्याल कर हमें तेरा तहफ्फुज मतलूब है, तू ऐसा कर अंदर पांव रखने से पहले एक छोटी सी दुआ पढ़ ले। उस दुआ को कहते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस, ये पढ़ ले। अब हम जाने और ये फैमिलियां जाने, हम इनके और तेरे दरमियान एक पर्दे और रास्ते और चादरें दीवारें खड़ी कर देंगे, ये तुझे तकलीफ नहीं पहुंचा सकेंगे, बस तो इतना सा तू कर ले, बाकी सारा काम हमारे जिम्मे है।
کیوں ہمیں تیرا تحفظ مطلوب ہے، کیوں ہمیں تیرا تحفظ مطلوب ہے، کہیں ایسا نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تو پریشان زندگی گزارے اور پھر کہے اسلام تو سلامتی کا مذہب ہے، ایمان تو امن کا مذہب ہے، تو میں تو سلامتی اور امن کے مذہب میں آیا تھا، پھر پریشان کیوں ہوں؟ تو ہم تو جو اسی وقت غیب سے کہیں گے، میرے بندے سلامتی کا مذہب بھی ہے، ایمان کا مذہب بھی ہے، یہ سچ ہے، لیکن تو نے سلامتی کی راہیں جو ہم نے چنی تھی وہ اختیار نہیں کی۔ کہا موٹر وے پہ تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتے، تو ہم نے تجھے موٹر وے کے قوانین بتائے تھے، ان پہ چل۔ ہم نے کہا تھا کہ دو طرفہ ٹریفک ہے، ایک یوں جائے گی ایک یوں جائے گی، تو کہنے لگا نہیں ہم میں اپنی مرضی کروں گا، سڑک ہے چلنا ہے، میں جس طرف چلوں۔ مخالف سمت پہ تو نے چلنا شروع کیا، تیرا نقصان، ٹکر ہو گئی۔ اب تو کہتے ہیں کہ تو نے ہم نے موٹر وے بنائی، اسلام سلامتی کی موٹر وے ہے، ایمان امن کی موٹر وے ہے، مومن وہ موٹر وے پہ چلنے والا ہے جو امن کی راہیں طے کرنے والا ہے۔ امن کی راہیں طے کرنے کے لیے تجھے جگہ جگہ پہ انڈیکیٹر، اشارے، جگہ جگہ پہ ہدایات اور جگہ جگہ پہ حفاظت کا نظام موٹر وے پہ بنا ہوا ہے۔ خیال کرنا، یہاں گائے بنی ہوئی، یہاں سے گائے اکثر گزرتی ہیں، بھیڑیے لومڑیاں بنی ہوئی ہیں، یہاں سے جانور گزرتے ہیں، لکھا ہوا ہے یہاں تیز ہوائیں چلتی ہیں، آپ کی گاڑی کو نقصان پہنچا سکتی ہیں، اوپر سے پتھر گر سکتے ہیں۔ موٹر وے پہ ہدایات ہیں، یہاں سپیڈ اتنی رکھنی ہے، اب چڑھائی آ گئی ہے، اب اترائی آ گئی ہے، اب یہ دیکھ سامنے آئینہ ہے، موڑ کے اوپر آئینے کو دیکھ، کوئی گاڑی تو نہیں آ رہی، بڑا سا شیشہ لگا ہوا ہے موڑ کے اوپر پہاڑی علاقے میں۔ یہ ہدایات تھی اس لیے ہیں، تو امن کے راہیں، امن کے راستے اور امن کے سفر کو چلتا چلا جا۔ تو کہتا ہے کہ امن کی راہیں، امن کے راستے بھی چلوں اور دائیں بائیں کی ہدایات کو بھی نہ دیکھوں، پھر تو دیوانہ ہوا، بنانے والوں نے تو ٹھیک بنایا تھا، بنانے والوں نے تو ٹھیک بنایا تھا۔ تو کہے کہ میں اپنے مزاج، اپنی طبیعت، اپنی مرضی سے، کہ تیری غلطی ہے، ہم تو کھانے میں تیرا تحفظ چاہیں، ہم تو پینے میں تیرا تحفظ چاہیں، ہاں پانی کو دیکھ، کچھ چیز ہے تو نہیں۔ میں ایک پہاڑی علاقے میں تھا، پانی کو دیکھا نا، چھوٹا سا بچھو کا بچہ تھا اس کے اندر، رات کو گھڑا پڑا تھا، اس میں سے پانی لیا، چھوٹا سا بچھو کا بچہ تھا، اب وہ اندر چلا جاتا تو کیا بنتا۔ میں نے ایک سانپ کو دیکھا، وہ رات کو پانی پیتے تھے نا، تو اندھیرا تھا، روشنی نہیں تھی، وہ پانی کے اوپر مل مل کا کپڑا کر کے اسی سے پیتے تھے، یہ کوئی چیز اندر نہ جائے میرے، ہم تیرا تحفظ چاہتے ہیں مومن، تو ہمارے پاس آیا نا، ہمارے کلمے میں آیا ہے، ہمارے مذہب میں آیا ہے، تیرا تحفظ چاہتے ہیں۔ اچھا کیسے؟ پانی پینا ہے، ہم چاہتے ہیں پانی میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جس کو آج کی سائنس نے جراثیم، بیکٹیریا، وائرس اور خطرناک چیزیں کہی ہیں، تو ایسا کر پانی کو ذرا دیکھ لے۔ پانی کو دیکھنا سنت قرار دے دیا گیا، اچھی بات ہے، اور پانی کو دائیں ہاتھ سے پکڑ۔ آج کی سائنس واپس پلٹ رہی ہے کہ ہماری جو نظام عالم ہے، یہ چاند اور سورج کی گردش ہے، شمسی نظام، یہ اینٹی کلاک چل رہی ہے اور کلاک وائز نہیں چل رہی، اور اینٹی کلاک نظام کے اندر جو ریز پیدا ہو رہی ہیں وہ پازیٹو ہیں، اور پازیٹو ریز ہی انسان کو فائدہ دے سکتی ہیں، اور ورنہ تو یہ نظام سارا ٹوٹ پھوٹ کے اس کی صحت، اس کا جسم، اور خاص طور پہ کیونکہ حساس ہیں اس کے نرس، اس کا دماغ، اس کا نروس سسٹم، اس پہ انتہائی خطرناک اثر پڑے گا۔ اس لیے اسلام نے فرمایا ایسا کر، دائیں ہاتھ سے پکڑ لے، ہاں دائیں ہاتھ معذور ہے، تکلیف ہے، مجبوری میں بائیں ہاتھ ہے، ورنہ دائیں ہاتھ کو استعمال کر، کیوں ہم تیرا تحفظ چاہتے ہیں۔ کیسا خوبصورت مذہب تحفظ کا ملا، کیسا خوبصورت ملا تحفظ کا مذہب، عافیت کا مذہب۔
अनोखा निजाम, ऐसा निजाम जिसमें कदम कदम पे खैर ही खैर है और कदम कदम पे बरकत ही बरकत है और कदम कदम पे राहत ही राहत और रहमत ही रहमत है, ऐसा निजाम। और अगर तुझे मसाइल और मुश्किलात ने घेरा, परेशानियों ने घेरा है, तो उसके लिए भी अल्लाह पाक ने निजाम दिया। खाने की में सुकून दिया कि तो जो खाना खाता है उसके लिए दुआ पढ़ ले, अंधे के जरासीम और अंधे की जहर जो तेरे खाने में मिलाई जाती है वो नहीं हो। अच्छा, ये बात तो हम देख सकते हैं, हम खाना खा रहे, एक कुत्ता आया गंदे में लिखड़ा हुआ, वो आके हमारे खाने में साथ शामिल हो गया, तबीयत जाएगी खाने को, कुत्ता भी ताकत, कुत्ता भी ताकतवर हो, उसको हटा भी ना सके, तो हम खाना छोड़ेंगे, छोड़ देंगे, हम कहेंगे हम नहीं खा सकते इस कुत्ते के साथ। कितना पालतू से पालतू गोरे का कुत्ता हो, सोने से सोना, खूबसूरत से खूबसूरत गोरे का कुत्ता हो, वो एक प्लेट में उसके साथ कभी नहीं खाएगा। खाएगा, गाड़ी में रखेगा, बिस्तर में सुलाएगा, सब कुछ करेगा, लेकिन वो भी उसी में खाए, उसी में उसी को चाटे और वो भी उसी को खाए चाटे, कभी नहीं होगा। एक देखा कुत्ता गंदगी में लिछड़ा हुआ, एक अनदेखा कुत्ता गंदगी में लिछड़ा हुआ, और वो हमारे साथ खाने में बैठ के खाए, तो सोचो उस खाने के जरिए बीमारियां, तकलीफें, परेशानियां, वसवसे, टेंशन, एग्जाइटी, नफ्सियाती बीमारियां, ज़हनी उलझने और क्या से क्या जिगर की तकलीफें पैदा नहीं होगी। अब से चंद साल पहले कोई दुनिया का शख्स लफ्ज हेपेटाइटिस बता दे, किसी ने सुना ही नहीं था। कुछ साल पहले हेपेटाइटिस से कोई वाकिफ था, क्या बला होती है? ऐसी अनोखी बीमारियां, ऐसे अनोखे नाम और ऐसी अनोखी तकलीफें इस मुआशरे में आ इसलिए रही हैं कि वो निजाम जो अमन सलामती आफियत का था, वो हमने उस निजाम से असल में सरकशी की है, बगावत की, उस निजाम से बगावत की, बस उस निजाम से जब बगावत की है, फिर उस निजाम की बगावत के सिले में ये कुछ मिला है। अस्पतालें ज्यादा बन गईं, मरीज और हो गए, डॉक्टर और हो गए, तकलीफें और हो गईं, दवाएं और हो गईं, शिफाएं दूर हो गईं। ये आफियत वाला निजाम है इस्लाम का निजाम, आफियत वाला, रहमत वाला, अता वाला, करम वाला। पूरी दुनिया में दाढ़ी का रिवाज बढ़ रहा है, शेविंग का टाइम नहीं है इसलिए। हाँ, छोटी बड़ी दाढ़ी रिवाज बढ़ रहा है, खासतौर पे यूरोप में, मगरब में, अमेरिका में, लेकिन टाइम नहीं है शेव करने का, रोज बंदा उस पर टाइम दे। वक्त की बरकत अल्लाह ने छीन ली, इस्लाम तो सलामती में है, ईमान तो अमन में है, उसकी अमन और सलामती की राहें जो इस्लाम ने दी हैं, मेरी तरफ देखते रहे वरना ऊंग आएगी। इस्लाम ने सलामती और अमन की जो राहें दी हैं, उन राहों से अगर हटेंगे तो निजाम खराब हो जाएगा। अनमोल खजाना है ना, अनमोल खजाना, इस अनमोल खजाने को आप शायद नहीं समझे और मैं भी नहीं समझा, थोड़ा सा समझा, कैसे समझ सकता हूं अल्लाह के निजाम को, अल्लाह के कलाम को समझ कैसे सकता हूं? ये जो अनमोल खजाना है ना, ये सही हदीस से इसका सबूत है। मारिफुल कुरान ने, मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह अलैह ने इसको लिखा है और रिवायात में कुर्तुबी ने
اور روایات میں اور مستند چیزوں میں اس کو لکھا گیا ہے. اس میں سورۃ فاتحہ ہے, اس میں آیت الکرسی ہے, اس میں شاہد اللہ والی آیت ہے, اس میں قل اللہم مالک الملک والی آیت ہے, اس میں لقد جاءکم رسول, یہ پانچ قرآنی موتی ہیں, پانچ قرآنی موتی ہیں, اور ایک حدیث کا موتی ہے دعا ابو کرتا ہے, اور یہ انمول خزانہ نمبر ایک ہے. اور جو دو ہیں اس میں ایک دعا ہے یا لطیف بخلقی والی, یہ دعا ہے. اس کو سمجھیں, یہ ایک سہارا ہے, آسرا ہے. اندیکھی طاقت سے اندیکھی مدد پانے کا ایک انوکھا راز ہے جس کا نام انمول خزانہ ہے. اندیکھی طاقت, رب دیکھی طاقت نہیں, اندیکھی طاقت ہے. آپ نے نہیں دیکھا لیکن ہے. اور یہ بھی بتا دو, یہ عشق کی انتہا ہے کہ اندیکھے رب سے محبت کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. عشق کی انتہا ہے. دنیا میں اگر کوئی کہے کہ دنیا میں سب سے بڑا عاشق دکھائیں تو میں کہوں گا روزے دار دنیا کا سب سے بڑا عاشق ہے, کہ کوئی نہیں دیکھ رہا کھا سکتا ہے, کوئی نہیں دیکھ رہا پی سکتا ہے. منہ میں پانی ڈالا ہے کلی کے لیے, بڑا ٹھنڈا میٹھا پانی, جی چاہتا ہے اس کو نگل لے. سات وضو خانے کے بیٹھے بندے کا بھی پتا نہیں, اپنے گھر میں تو ویسے خبر نہیں, لیکن ایک عشق کی انتہا نہیں, انتہا کی بھی انتہا ہے کہ ایک ہستی دیکھ رہی جس کو میں نہیں دیکھ رہا, اور اس سے میرا راز و پیمان ہے, راز و نیاز ہے کہ اس وقت سے اس وقت تک نہ میں کھانا ہے نہ پینا ہے. کیوں, کس لیے؟ یا اللہ بس آپ نے کہہ دیا, میرے بندے تجھے پتا بھی ہے میں نے کیوں کہا؟ یا اللہ مجھے پتا نہیں, لاجک مجھے نہیں چاہیے, جسٹیفیکیشن مجھے نہیں چاہیے, وجہ مجھے نہیں چاہیے, دلیل مجھے نہیں چاہیے, اپیل مجھے نہیں چاہیے, وکیل مجھے نہیں چاہیے, کچھ بھی نہیں چاہیے. کیوں بھوکا رہا؟ آپ نے جو کہہ دیا بس ختم, بس ختم. تو کیوں بھوکا ہے؟ یا اللہ آپ نے کہہ دیا. اور کیوں؟ بس مجھے پتا نہیں. اچھا یہ کھانا بند کر دے اب, یا اللہ میں نے چند دکھ میں کھائے تھے, ذرا نیند آ گئی تھی. نہیں, ہم کہتے ہیں چھوڑ دے. اچھا ٹھیک ہے جی. اب یا اللہ میرا جی چاہتا ہے میں روزہ لمبا رکھوں, تجھے اپنا پیار دکھاؤں, جلدی کر کھا, ہے نا؟ کیوں کیوں؟ تجھے ہم نے ماننا سکھانا ہے, اپنی طبیعت کو توڑنا سکھانا ہے, اپنے مزاج کو چھوڑنا سکھانا ہے. جس کو میں کہہ رہا تھا من چاہی چھوڑ کے رب چاہی سکھانی ہے. یا اللہ میں چاہتا ہوں میرا روزہ اور لمبا ہو, میں 18 گھنٹے کا روزہ رکھنا چاہتا ہوں. گرمی کو روزہ 14-15 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے, میں اللہ 18 گھنٹے کا رکھنا چاہتا ہوں. اور لوگ کہیں گے, اس نے کہا آپ نے روزہ افطار نہیں کیا؟ اس نے کہا جی میں نے روزہ اپنا عشاء تک کر لیا. کمال ہے جی, بڑا مجاہدہ ہے, بڑا مجاہد ہے. اور نہ انہیں کہا بڑا منافق ہے, بڑا کافر ہے. میں روزہ رکھوں تو مجھے منافق کافر کہو؟ انہیں کہا نہ. اب حکم یہی ہے, عشق کی انتہا, ہائے ہائے ہائے. اب حکم یہی ہے کہ تو مان کے چل. تجھے ایک غیبی طاقت جو کیمری کی آنکھ تجھے عرش سے دیکھ رہی ہے نا, وہ کیمری کی آنکھ تجھے دیکھ رہی ہے. اور کیا دیکھ رہی ہے؟ منہ میں پانی, لقمہ, طبیعت بے حال ہو رہی, جون جولائی کا روزہ, حبس اپنے عروج پہ, ساون بابو اپنے پورا جبن دکھا رہا اور روزے ہیں. انہیں گنا یہ ہے اندیکھے رب کی اندیکھی اطاعت, اور اندیکھے رب کی اندیکھی طاقتوں اور قوتوں سے پانا عشق ہے. عشق, یہ عشق انتہا ہے. روزہ عشق انتہا ہے, نماز عاشقوں کے طریقے ہیں. ادھر نہ دیکھ, ادھر نہ دیکھ. وضو تو نے نہیں کیا, کسی کو کیا خبر؟ اس نے وضو نہیں کیا, کسی کو کیا پتا؟ لیکن وضو کرتا ہے, کوئی نہیں دیکھتا. تو ناپاک ہے, آ کے بغیر ناپاکی میں, بغیر وضو میں نماز میں کھڑا ہو جا, تجھے کوئی نہیں دیکھے گا. لیکن کون دیکھ رہا؟ یہ عشق ہے, یہ عشق ہے. آپ سارے عاشق بیٹھے ہیں, جتنے جوان بیٹھے ہیں, اسٹوڈینٹس بیٹھے ہیں, اساتذہ, پروفیسرز,
कॉलेज के स्कूलों के आप आशिक हैं, आपने इश्क की इंतहा कर दी है, इश्क की इंतहा कर दी, नमाज इश्क की इंतहा, रोजा इश्क की इंतहा। ये आपने देखा नहीं होगा, हाथ ऐसे खड़ा किया दुआ के लिए जैसे हाथ मांगते हैं और फिर मुंह पे फेर दिया, क्या था जो तुमने मुंह फेरा, क्रीम था, पाउडर था, तेल लगा हुआ था, बता क्या बता रहे? चलो हम मुंह पे फेरते ना, तेल लगा के ऐसे मुंह पे क्रीम फेरते हैं, पाउडर फेरते हैं, क्या लगा हुआ था? अल्लाह की रहमत थी कि मैंने मुंह फेर दिया, कहां देखी तूने, पागल है, साइंस की दुनिया है। उसने कहा नहीं, साइंस अपनी जाए जहां जाए, मुझे बस इतना पता है कि अल्लाह ने इन हाथों पे अपनी रहमत को भेजा और वो मैंने मुंह पे फेरा और यह कबूलियत की दलील है। इश्क है ये, तो इश्क है, ये इश्क है, ये पागलपना है, ये दीवानगी है, और ये इश्क और ये पागलपना और ये दीवानगी अल्लाह को बड़ी अच्छी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। बच्चा जब बोलना शुरू करता है ना, तो उतनी जबान में बोलता है, धोतली जबान में बोलता, मां को ये बोल बड़े अच्छे लगते, चलते चलते गिर पड़ता है, वो रो रहा होता है, हमें गिरना अच्छा लगता है, चलो चला तो सही, वो बेचारा रोए मुझे चोट लग गई, अच्छा फिर उठा भी लेते हैं। इस आशिक का चलना और फिर कभी कभी गिर पड़ना और इसको अल्लाह से मांगना और तोतली जुबान में, तोतली जुबान से मुराद अल्लाह की चाहत के मुताबिक नहीं, तू तो अल्लाह की चाहत के मुताबिक लफ्ज भी नहीं बोल सकता, लेकिन करीम आका, शफीक आका, रहीम आका कहता है तेरी ये बोल में मुझे अच्छे लगे, तेरा चलना और चल के फिर गिर पड़ना और फिर वापस आ जाना, और सारी अदाएं अच्छी लगती हैं, चलता रहे, आता रहे, जाता, आना जाना रखना भाई, आना जाना रखना। जैसे किसी को रुख्सत करते हैं ना तो कह रहे आना जाना रखना, अच्छा आपसे मुलाकात रहेगी, मिस कॉल कर दिया करो कभी कभी, अरे अल्लाह वालो वो आशिक हर वक्त तेरी मेरी इंतजार में बैठा है। इसलिए मैं कहा करता हूं अल्लाह पाक को ना मिस कॉल ही किया करो, ओ मिस कॉल ही किया करो, बहुत मिस कॉल ही किया करो, दुनिया की हर मिस कॉल रिसीव कॉल नहीं होती, मेरे अल्लाह की हर मिस कॉल रिसीव कॉल है। अल्लाह संभाल संभाल के तेरी दुआओं को रखेगा, संभाल संभाल के रखेगा, और मरने के बाद जब जाएगा ना कहेगा ये दुआ मांगी थी फला वक्त में, ये मिस कॉल की थी ना, ये इस नंबर के साथ इस टाइम में, अब तो सारे निजाम बताते हैं ये थी ना, अल्लाह दिखा रहा है इसलिए कि मेरे बंदे तेरी मिस कॉलों के नंबर टाइम आते हैं, तुझे दिखा रहा हूँ क्यामत में मेरे पास रिकॉर्ड है, डेटा है तेरे पास, तेरा डेटा है ना, डेटा है, इस तरह मांगी थी ना तूने, लेकिन हमने तेरी जरूरत पूरी नहीं की थी, तू बड़ा मायूस हुआ था, लेकिन फिर तूने मिस कॉलें करना नहीं छोड़ी थी, ये किया था, ये किया था, इधर आ, तेरी इस मिस कॉल के बदले जन्नत का ये दर्जा, इस मिस कॉल के बदले क्यामत का ये नूर, इस मिस कॉल के बदले मीजान का ये वजन, इस मिस कॉल के बदले वो सोई भूर, इस मिस कॉल के बदले वो खाना, वो अनार, वो चीजें, ये अल्लाह कोई मिस कॉल के बदले मुझे फीनी हुर तो नहीं दी दी ना, सही हो जवान जो वो क्या समझते हैं तेरी मिस कॉलें सब मिस कॉलें, नहीं नहीं तेरी सारी मिस कॉलें रिसीव कॉलें हैं, मांग मांग मांग, वाह इस्लाम के और मोमिन के इश्क में तो अल्लाह भी कसमें उठाता है, इश्क है रोजा, इश्क है नमाज, इश्क है दुआ का मांगना, इश्क है सदका भी, इश्क है पैसे खर्च कर देना, इश्क है, इश्क है। अनमोल खजाने से, अनमोल खजाने से दोस्ती लगाओ। मैं अनमोल खजाने पे चलते कहीं और चला गया था, फिर
زبردستی میں نے اپنے آپ کو واپس پکڑا ہے. عشق کا موضوع چل پڑا تھا اور یہ چل رہا تھا اور جوانوں کو بڑا اچھا لگ رہا تھا. عشق ہوتا اسے کہتے ہیں جس میں عین سے عقل نہیں ہوتی. شین سے سارا شوق ہوتا ہے, عقل ختم کر کے شوق پہ لگ جاتا ہے. اور کاف کو میں بیان نہیں کرتا. عشق میں عین میں عشق کہتے اس سے پہلے عقل کو ختم کرتا ہے نا بندہ. عشق میں عقل ہوا تھا, عشق کس چیز کا ہوا؟ عقل ہے محو تماشا لبے بام ابھی. وہ نمرود کی آگ میں عشق کودا تھا نا, عقل تو منہ میں انگلیاں لے کے ایسے کھڑا ہوا تھا محو تماشا. ہاں یہ کیا آگ میں کودا. اور میں کہا یار نے جو کہہ دیا, اور یار نے جب کہا اوپر تک آگ تھی ایسے ٹچ کیا تو ایک بار میں مردم و سلام ٹھنڈی ہو, ایسی ٹھنڈی نہ ہو کہ کپ کپی شروع ہو جائے. ہاں کیونکہ سخت سردی بھی پھر پریشان کرتی ہے نا, ایسی ٹھنڈک جس میں سکون آ جائے. نمرود کی بیٹی دیکھ رہی, انہوں نے کہا اچھا, انہوں نے کہا اگر میں آ جاؤں, انہوں نے کہا تو بھی آ جا. نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاؤں. نسبت کی وجہ سے اللہ پاک پھر اوروں کو بھی دے دیتا. انمول خزانے سے دوستی لگائے, انمول خزانے سے دوستی لگائے. یہ سورت فاتحہ اللہ جو سارے قرآن میں ہے وہ سورت فاتحہ میں ہے, اور جو ساری سورت فاتحہ میں ہے وہ اِیّاکَ نَعْبُدُ وَاِیّاکَ نَسْتَعِینُ. اور سورت فاتحہ کے کمالات, برکات, ثمرات, اللہ اکبر. اللہ جس پہ کھول دے, اللہ جس پہ سورت فاتحہ کی برکتیں کھول دے, وہ دنیا کا خوش قسمت انسان ہے. آیت الکرسی کی حفاظتیں, آیت الکرسی کی برکتیں, اور آیت الکرسی کا اسم اعظم, آیت الکرسی اسم اعظم ہے. اللہ جس پہ اس کی طاقت قوت اسم اعظم کھول دے. انوکھے راز ہیں اس میں, انوکھے راز ہیں. ایک اللہ والے تھے, بکریاں پالتے تھے, تو روز بکریوں کو باڑے میں ڈال کے آیت الکرسی پڑھ لیتے تھے, سو جاتے تھے. ایک دفعہ تھکے ہوئے تھے, آیت الکرسی پڑھتے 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 آدھی پڑی تھی, سو گئے, لیٹ گئے, نیند آ گئی. رات کو آنکھ کھولی نا تو سوچا آیت الکرسی سے آدھی پڑی تھی, پھر پوری پڑھ کے پڑھ گئے, پھر سو گئے. صبح دیکھا تو ایک بندہ ہے اور آ کے پاؤں پڑ گیا, اللہ کے واسطے معاف کر دے, باڑے کے اندر. تو کہاں سے آ گیا, کون ہے؟ اس نے جی میں روز آپ کی چوری کے لیے تاک میں لگا تھا, روز کوشش کرتا تھا, راستے میں آپ کی بکریوں کے باڑے کے ارد گرد مجھے دیوار نظر آتی تھی, دیوار. میرے سامنے بیٹھ کے سوتے ہوں, جراب تلے اندھیرا, واہ سجن تیرے وعدے. کہتا تھا کہ ساتھ جیئیں گے ساتھ مریں گے, اب روٹ گئے ہیں تو منانے نہیں آیا, مدت سے کوئی شخص رلانے نہیں آیا, جلتی ہوئی آنکھوں کو بجانے نہیں آیا. لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں, اتنا ڈر ہے تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں, اتنا ڈر ہے تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق برسوں سے نہیں ہے, خواب آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں؟ تو سوتا ہے, میں کہتا ہوں نیند سے میرا تعلق برسوں سے نہیں ہے, خواب آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ نہ میں جگنو ہوں, نہ دیا ہوں, نہ میں تارا ہوں, روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں, اتنا ڈر ہے تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ اپنا سوتا نہ شیر آتا.
پتہ نہیں کون سی تقریریں کرنی ہے، میں تو آپ سے بیٹھا باتیں کر رہا ہوں، اور اگر آپ نے مجھے زیادہ تنگ کیا تو پھر ایک چیز کہہ دوں گا کہ ہے دعا کے آتش عشق میں تو بھی میری طرح چلا کرے، ہے دعا کہ آتش عشق میں تو بھی میری طرح جلا کرے، نہ نصیب ہو تجھے ہنسنا تیرے دل میں درد اٹھا کرے، تیرے سامنے تیرا گھر جلے تیرا بس جلے نہ بجھا سکے، تیرے بھی دل میں ہو یہ دعا نہ گھر کسی کا جلا کرے۔ اب تنگ کرو گے پھر نہیں کرنا، تنگ نہ کرو، دیکھتے رہو اور پاتے رہو۔ تو کیا بات کر رہا تھا، پاؤں پڑ گیا، تو کہاں کا روز آتا تھا چوری کے لیے، دیوار آتی تھی، آج دیوار نہیں تھی، اندر آیا بکریاں باندھی کٹھی تھی، تھوڑی دیر میں جب واپس چل جانے لگا پھر دیوار، یہ کیا، ساری رات ہو گیا میں راستہ تلاش کرتے کرتے راستہ نہیں ملا، اب معاف کر دو۔ میں نے کہا بھائی بات یہ ہے، آیت الکرسی میں نے پڑھی تھی، آدھی بھول گیا تھا، آدھی میں تو آ گیا تھا، ٹھیک ہے، اور جب میں نے آدھی پوری کر دی پھر دیوار آ گئی۔ حفاظت کا نظام، برکت کا نظام، عافیت کا نظام اعمال نبوی قرآن میں ہے، قرآن حفاظت کا نظام۔ اور یہ جو آیت ہے نا شہد اللہ انہ لا الہ، اس کے انوکھے واقعات، ایک واقعہ سنا تھا، کچھ اللہ والے تھے سفر کر رہے تھے، راستے میں رات کو جنگل، جنگل میں کسی درخت کے نیچے قیام کیا۔ اب میں آپ کو جنگل کیسے بتاؤں، آپ تو اپنے جنگل دیکھا ہی نہیں، میں جنگل دیکھ کے آتا ہوں، گاڑی گھنٹوں دوڑتی رہتی ہے، جنگل ہی جنگل، جنگل ہی جنگل، 100 کی سپیڈ سے، 120 کی سپیڈ سے، 80 کی سپیڈ سے گاڑی دوڑ رہی ہے، دوڑ رہی ہے، جنگل ہی جنگل۔ اب تو جنگل آپ نے کیا دیکھا، زیادہ سے زیادہ جنگل یہی دیکھیں گے حکومت نے جنگل اگایا انہوں نے درختوں کے، آپ کہیں گے یہ جنگل ہے، یہ کہاں جنگل ہوتا ہے، جنگل تو وہ ہے جہاں زندگی نہ ہو، ویران ہو۔ جنگل میں ایک درخت کے نیچے قیام کیا رات کو، ان کی آنکھ کھلی، دو بندے آپس میں بات کر رہے ہیں، چلتے چلتے نا یہ جنات کے مزاج میں شرارت ہوتا ہے، ایسے خام کا انگلی لگا دینا، ایسے خام کا کلی بندے کو چھیڑنا، سارے نہیں لیکن ان میں شریف بہت زیادہ ہوتے ہیں، اللہ والے بھی ہیں، نیک بھی ہیں، صالح بھی ہیں۔ ایک کہنے لگا دوسرے کو، اس کو تنگ کریں چھیڑے، اس نے پاگل، وہ سوئے ہوئے ہیں، دوسرا بےچارا کچھ شریف تھا، اور نہ اس کو چھیڑتے ہیں، یعنی اس کی ٹانگ توڑ دیتے ہیں، آنکھ نکال دیتے ہیں، ان کا چھیڑنا ایسے نہیں ہے کہ انگلی لگا جانا، یا اس کو کوئی تکلیف دے دیتے ہیں، اس طرح کا کوئی۔ اچھا یہ جو سن رہے تھے نا، ان میں سے ایک نے نا سنتے سنتے یہ آیت پڑھ لی، شاہد اللہ انہ لا الہ الا، یہ آخر تک جو آیت انمول خزانے میں لکھی ہوئی ہے، یہ آیت پڑھ لی، ایسے سوتے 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 جب یہ آیت پڑھ لی نا، اب جو دوسرا جو شریف تھا نا، اس نے شریف سے کہا، بدماش سے، انہوں نے گلے آپ کو، تجھے کہا تھا نا اس کو نہ چھیڑ، اب اس نے ایک ایسی آیت پڑھ لی ہے، اب تیری اور میری ڈیوٹی لگ گئی ہے صبح تک اس کی حفاظت کرے، چل آپ جا۔ انہوں نے جب یہ سنا وہ چپ کر کے سو گئے، خوراکیں نہیں لگے۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، یہیں ڈیفنس میں پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، کہنے لگے پراپرٹی کا مال تھا بڑا آیا، بس ہم دوسری زندگی میں پڑ گئے، سارا مال اڑا بیٹھے، کچھ بھی نہ بچا۔ کچھ بھی نہ بچا۔ میں نے اس سے کہا، میں نے کہا ایسا کر، یہ جو قل اللہم مالک الملک ہے نا، توتی الملک من تشاء، یہ آیت ہے بغیر حساب تک انمول خزانے میں لکھی ہے، بس تو یہی دن رات پڑھ، ہر لمحہ ہر لہجہ ہر ساعت ہر گھڑی وضو بے وضو پڑھ، تو پڑھ پڑھ اس کو، اتنا پڑھ، 1,00,000, 2,00,000, 3,00,000, 5,00,000، بس اس کو پڑھ۔ اس نے پڑھنا شروع کی،
और कुछ अरसे के बाद फिर मुझे मिला तो मुझे कहने लगा कि एक वक्त वो था जेब में लाखों रुपए होते थे और खर्च करने में कोई हर्ज नहीं था। एक वक्त अब ये आ गया था 100 रुपए खर्च करते हुए पता चलता था कि पिछले 100 रुपए फिर बाद में कहां से आएंगे। लेकिन इस आयत पढ़ने के बाद कर्जे भी उतरे। कर्जे उतारने के लिए यह आयत बहुत ताकतवर है। रिस्क बढ़ाने के लिए, जवाल आ गया हो उरूज पाने के लिए, इसमें सुनिए अल्लाह पाक ने निजाम बताया ना, कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंजउल मुल्क मिम्मन तशा। आओ तुम्हें एक कानून बताएं, हम मुल्क जिसको दे दें और मुल्क जिससे ले लें, हम रात दे दें हम दिन दे दें, हम फिर रात में से दिन निकाल लेते हैं, फिर दिन में से रात निकाल लेते हैं, और रात में अंधेरा होता है, गुर्बत का अंधेरा, फकर का अंधेरा, बीमारियों का अंधेरा, तंगदस्तियों का अंधेरा, जादू का जिन्नात का अंधेरा, झगड़ों परेशानियों नफरतों का अंधेरा। इस अंधेरे में से अल्लाह फिर उजाले को दिखा देते हैं, उजाले को दिखा देते। तो कहने लगे कि आप तो अल्लाह पाक ने मेरे ऊपर कर्म किया और मेरे ऊपर फजल किया और मेरी अल्लाह ने गैर से मदद की है और मैं इसको यकीन से पढ़ रहा हूं और मुस्तकिल पढ़ रहा हूं, सारा दिन मैं सैकड़ों हजारों की तादाद में पढ़ता हूं। और ये लकद जाअकुम रसूल, सूरत तौबा की आखिरी दो आयत, इसके कमाल आप तो सुने थे ना आपने, मेरी आका मदीने वाली की मोहब्बत और प्यार पाने के लिए, ज़ियारत मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला सल्लम के लिए और हिफाजत के लिए, हादसों से बचने के लिए, रिस्क की वसत पाने के लिए, मियां बीवी के झगड़े घर के झगड़े दूर करने के लिए, गुस्से को खत्म करने के लिए, जज्बात को इतदाल पे लाने के लिए, गुनाहों की जिंदगी से हटके अल्लाह की मोहब्बत का जाम पिलाने के लिए, रहमत के दरवाजे खुलवाने के लिए आयत बहुत ताकतवर है, बहुत ताकतवर है। बहुत ताकतवर है यह आयत। और यह दुआ है अबू दर्दा, बैठे हैं सहाबी, बागम बाग बंदा आया, शेख आपके घर आग लग गए, बड़ी तसल्ली से रहने लगे, नहीं लगे। मैं दूसरा आया, आपके घर आग लगी, नहीं लगी। फिर आया, फिर एक आया, उसने कहा जी आग आपके घर के करीब आई थी, बुझ गई। हाजरीन कहने लगे हुजूर हमें भी कोई राज बता दें, ये क्या बात थी कि आप बड़े इत्मीनान से बड़े सुकून से फरमा रहे हैं। तो शेख ने फरमाया असल में मैंने ये दुआ पढ़ी थी सुबह, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता, ये दुआ पढ़ी थी नंबर फलाम में लिखी हुई, थोड़ी सी कोशिश करेंगे याद हो जाएगी, पढ़े लिखे हजरात बैठे हैं, ये दुआ पढ़ी थी। बस इस दुआ की बरकत यह है जो पढ़ ले अल्लाह उसकी हिफाजत करे। बच्चे रो रहे हो, बच्चे बीमार हो, तकलीफ हो, यह अनमोल खजाना नंबर एक, ये 5 आयत और छठी दुआ, ये अनमोल खजाना नंबर एक पढ़ के दम कर दे। आपका इम्तहान का मसला है, तैयारी करने बैठे हैं, अनमोल खजाना नंबर एक पढ़ के बैठे, कमाल देखें। मैंने तो इसको पढ़ा, मैं 84 से तकरीबन पढ़ रहा हूं। मैं रात को कभी जाग कर नहीं जागा, इसके लिए अपनी स्टडी के लिए इम्तहान मैंने भी दिए, 2-4 क्लासें पढ़ी हैं, नहीं जाग ज्यादा, सारी रात जागना, फिर चाय पे चाय पीना, फिर यूं करना। पढ़ने से पहले मैं कुछ अमाल अनमोल खजाना पढ़ के बैठता था। अल्लाह के फजल से, अल्लाह की नेमत के तौर पे कह रहा हूं, मैंने स्कॉलरशिप ली, फर्स्ट आया, डिग्रियां ली, सेंचुरी गोल्ड मेडल लिया, सेंचुरी गोल्ड मेडल, गुलाम इसहाक खान से सदर था, सेंचुरी गोल्ड मेडल लिया मैंने। 100 साल पहले किसी को मिला, 100 साल बाद मुझे मिला, फिर 100 साल बाद किसी को मिलेगा। एक मेथड था ट्रीटमेंट पे, उस पर मैंने मकाला लिखा था, रिसर्च की थी, और मेरे पास अभी पड़ा हुआ है इतना सारा अमल, कोशिश भी, मेहनत भी,
आप स्टूडेंट्स हैं, आप असातिज़ा प्रोफेसर हैं, अपने तलबा को ये मेहनत करा सकते हैं। एक उस्ताद मुझसे कहने लगे, जिमनन बात याद आई, बात तो अनमोल खजाने की कर रहा, आज मेरे दिल में था कि अनमोल खजाने की बात कर रहा हूं। अब कभी इश्क की बात याद आती है, कभी भी सोते हैं तो फिर मैं आपको कुछ चीजें सुना देता हूं। एक मेरे पास एक स्टूडेंट, एक उस्ताद कहने लगे कि दो सेशन है हमारे, एक सेशन, एक दो वो है सेक्शन, हाँ सेशन नहीं सेक्शन, दो सेक्शन है, एक का मैं इंचार्ज हूं, एक और है, और मेरा रिजल्ट सही नहीं आ रहा, तो मेरी नजरें मुझ पर बड़ी नीची पड़ गई हैं, तो मैं क्या करूं। मैंने कहा रोजाना ना जब भी आप स्कूल में जाया करें, क्लास लिया करें, तो बच्चों को ना तीन दफा दुरूशी पढ़ा दिया करें, और तीन दफा पढ़ा दिया करें नस्र मिनल्लाह फतहुन करीम, और आप खुद एक तस्वीर सुबह शाम पढ़ लिया करें दुरूद शरीफ की, और एक तस्वीर नस्र मिनल्लाह फतहुन करीम ये पढ़ लिया करें, देखें इंशाल्लाह कामयाबी। जब भी स्कूल में क्लास लिया करें, कॉलेज है स्कूल है, क्लास लिया करें तो तीन बार दुरूद शरीफ आप भी कर सकते हैं, जब भी पढ़ने बैठे कॉलेज में स्कूल में तीन बार दुरूद शरीफ, और तीन दफा ये आए छोटी सी है, याद करने में कोई हर्ज नहीं, हो जाती है, ज़रखेज़ ज़हन है आपका माशाल्लाह, बेदार मगज़ है, तो नस्रुम मिनल्लाह वफतहुन, क्यों नहीं मैं सही पढ़ रहा हूं, तो ये तीन बार पढ़ ले। और मैंने उनसे कहा आप एक तस्वीर सुबह शाम आप भी पढ़ सकते हैं, आप स्टूडेंट हैं पढ़ सकते हैं, आप उस्ताद हैं पढ़ सकते हैं, मैंने उनसे कहा ये पढ़ ले। यकीन जानिए मेरे पास बड़ा सारा मिठाई का डब्बा लेके आए और बड़े खुश थे, और बार बार मुझे कह रहे थे कि मैंने अपनी तनख्वाह से ये मिठाई आपको दी है, आपने खानी जरूर है, कि मेरे इस वक्त मेरे बच्चों का रिजल्ट इतना अच्छा आया है, इतना अच्छा आया है। कहने लगे जो बिल्कुल निकम्मे नाइल थे वो भी अच्छे नंबर उन्होंने भी लिए। जिंदगी में सहारा चाहिए, रास्ता चाहिए, अनमोल खजाना एक रास्ता है, सहारा है, एक मंजिल है। अल्लाह के फजल से मैं 1984 से अनमोल खजाना पढ़ रहा हूं, मेरे शेख रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे दिया था, पढ़ रहा हूं, और इसके कमालात वो है जो आप सोच नहीं सकते, इसकी बरकात वो है जो गुमान नहीं कर सकते, अनमोल खजाने। हर फर्ज नमाज के बाद इसको लाजिम पढ़ें और याद कर लें, और सारे दिन में 313 दफा सुबह शाम कम से कम, या जितनी ज्यादा थोड़ी तादाद, या लतीफम बेखलकी ही, या आलिमम बेखलकी ही, या खबीरम बेखलकी ही, उल्तुफ भी या लतीफ हो या आलिम हो या खबीर, अनोखे राज हैं इन तीन लफ्जों में, अली लतीफ अलीम और खबीर, लतीफ अलीम और खबीर, इसमें ये तीन लफ्ज कायनात राजों में से एक राज है। मैं तो कसरत से अनमोल खजाना पढ़ता था, कभी कभी तो सारा पेपर मेरे ख्वाब में आ जाता था, सच बात कह रहा हूं, मैं अपने कष्ट करामात कमालात की बातें नहीं सुनाता, है ही नहीं, है ही नहीं, कि बाबा जी जा रहे थे ए हो गया था, मेरे बाबा जी को होगा मेरे पास तो नहीं होता, मैं तो काम से पूड़ियां बांधने वाला हकीम हूं, मुझे इतनी पता है, मैंने इतना तजर्बा किया है कि अनमोल खजाना मैंने इतना पढ़ा है, नंबर एक, नंबर दो, इतना पढ़ा है, इतना पढ़ा है, कि अगर मैं बाज़ औक़ात पढ़ते पढ़ते लेट जाता था और तसव्वुर होता था तो सारा पेपर मैं आंखों से देख लेता था। एकदम ऐसा हुआ, एक वाक्या सुना, मैं था, मेरा एक साथी था, उसका नाम था असगर था, तो उसको असगर तौलिया कहते थे, असगर तौलिया, तो मैंने मुझे कहने लगा, अच्छा मुझसे अक्सर कहता था फला चीज खिलाओ, फला चीज खिलाओ, वो तौलिया की तरह चिपका रहता था
एक बार मुझे कहने लगा कि आम जो है ना बाहर लाजवाब आम देखा है, क्या ख्याल है आम की वो मिल्कशेक ना पिए? ठीक है पीते हैं। जा मैंने कहा पैसे दे, अम्मा पैसे देती थी मुझे, अल्लाह पाक के फजल से बाप दादा से कुछ रिस्क में सहूलत थी, कुछ आफियत थी, तो अम्मा पैसे देती थी, तो ज्यादा खर्च करने का शौक भी नहीं था। मैंने पैसे दिए, मैंने कहा आम ले आ, चीनी ले आ, वो घर में वो पड़ा था शेकर, वो दूध ले आ, बर्फ ले आ, वो ले आए, भाग के ले आए, तो आम के वो बनाए, करते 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 ना एक और साहब भी आ गए, उसने आवाज सुनी ना उसकी शिकर की आवाज सुनी, वो भी आ गए, वो बैठ गए। आखिर में मैंने कहा असगर भाग के ना मग्गा पानी का भर के ले आ, वो गया ना मैंने अंदर से कोड़ी लगा दी। अब जाली से देकर कहने लगे तारे थोड़ा जा बचा दे, थोड़ा जा थोड़ा जा। अच्छा थोड़ा सा तारे थोड़ा सा, अच्छा मैं उसके ऐसे मग्गा, वो मग्गा मैंने पानी का गिरा दिया, वो सारा मिल्कशेक का भर दिया, मैंने ऐसे पहन के पिया, मैंने कहा असगर कैसा मजा आ रहा है। अब वो जाली थी, वो खिड़की थी, उसमें सिर्फ जाली लगी हुई थी, कोई ग्रिल वगैरह नहीं थी, अब उसकी कोशिश हो जाली टूट जाए, तो कह रहे थोड़ा सा थोड़ा सा। उसके बाद वो पिया मिल्कशेक, थोड़ा सा ना मग्गे को लग जाता है, मैंने लाख कोशिश की उसको मैं उसको पीऊं, आखिर में रखते मैं लिख थोड़ा सा बचा हुआ, ऐसे पानी तो खोल के ना पी लेता हूं। असगर तौलिया जो है ना वो नहीं, क्या बात कर रहा था, हाँ मुझे कहने लगा मैं तुझे मानता हूं, आज ये पेपर आया बड़ा सख्त है पेपर, सुबह इसको बता दे कितने इसके सवाल हैं और कौन कौन से सवाल है। मैंने कहा भाई मैं मनवाने वाला नहीं हूं, मेरे मुर्शिद ने मुझे जिंदगी जो दी है मनवाने वाले नहीं, बस अल्लाह की मानने वाली दी है। अच्छा मैं अनमोल खजाना नंबर दो, नंबर एक पढ़ा मैंने, फिर नंबर दो मुसलसल पढ़ता रहा पढ़ता रहा, पढ़ते पढ़ते मैं लेट गया, किताब भी खोल के बैठा रहा पढ़ता रहा, इशा की नमाज के बाद दो एक घंटे पढ़ा, उसके बाद मैं लेट गया। रात को इस अमल की बरकत से, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं, अल्लाह के नाम का कमाल है, इस अमल की बरकत से ना रात को मैंने सारा सारा ये अनमोल खजाने के कमालात में खोल रहा हूं। मुझे आज तक मौका नहीं मिल सका कि मैं आप अपनी जिंदगी के मुशाहदात बताऊं, कभी शायद मैंने कोई बताया हूं। रात को सारा पेपर मैंने देख लिया, और जिस प्रोफेसर साहब ने वो पेपर बनाया था ना उनको भी देख लिया, वो किस किताब से किस जगह से वो ले रहे हैं, सारा पेपर ले लिया, उसमें जितने भी पेपर में होते हैं ना इतने सवाल हैं इनमें से इतने कर ले, वो मैंने सारे देख लिए। उसको बात भूल गई, सुबह उठा मैंने उन्हीं सवालात को मैंने रिवाइज कर लिया, उन्हीं को देख लिया, दोहरा लिया, उन्हीं को देख के मैंने उसको ना बताया, पेपर देने चला गया। अब एक स्लिप ली, दूसरी स्लिप ली, तीसरी स्लिप ली, मैं लिख रहा हूं लिख रहा हूं लिख रहा हूं लिख रहा हूं लिख रहा हूं, तो वो जो लाइनमैन कहते हैं वो जो रास्ते में खड़े होते हैं, तो उनको मैंने वो जो बल्ब लाइन में जो खड़े होते हैं निगरानी करने वाले, वो मुझे वो स्लिप दे रहा था ना, हर स्लिप के ऊपर स्टैंप लगा सिग्नेचर करके देते हैं, वो देखते हैं ना कभी, मुझे उसने आके मेरा ना ऐसे हाथ से खींच लिया सब कुछ और पलट के देखने लगा, कहने लगा एक साइड तुम अपना इसकी सफे की छोड़ रहे हो, एक साइड पढ़ रहे हो, एक साइड लिख रहे हो, तो नहीं सर उसने देखा ना ये तो क्या लिखा जा रहा है, सर मैं सवालों के जवाब दे रहा हूं, मैं अपना पेपर सॉल्व कर रहा हूं हल कर रहा हूं। वो हैरान हुआ कि एक स्लिप ले रहा, दूसरी ले रहा, तीसरी ले रहा, चौथी ले रहा, मैं कोई इतना जहीन नहीं था और अब भी नहीं, और सच है ये, मैं इतना को काया कि पूरे वर्ल्ड में मैंने नाम लिया, चैंपियन लिया, नोबेल प्राइज लिया, कुछ नहीं, अनमोल खजाने की बरकत से बाज औकात ऐसे मेरे पास वाकयात हुए कि पूरा का पूरा पेपर सामने आ गया।
लेकिन मैंने अनमोल खजाना पढ़ा और पागल होकर पढ़ा, दीवानों की तरह पढ़ा, नंबर एक भी नंबर दो भी, पागल होकर पढ़ता था पढ़ता था पढ़ता था पढ़ता था। मैं अपने कॉलेज जाता था तो एक घंटे डेढ़ घंटे, डेढ़ घंटे की ड्राइविंग होती थी बस की, डेढ़ घंटे की तकरीबन ड्राइव। उस डेढ़ घंटे में मुझे याद है कि मैंने 3 साल मुसलसल यही पढ़ा है, आते हुए भी जाते हुए भी, और सारा दिन सारा 3 साल मुसलसल, पता नहीं कितना लाखों करोड़ पढ़ा। जब कोई चीज ज्यादा पढ़ी जाए, जैसे कल आपने हदीस मुबारक सुनी कि या जल जलाले वाले इकराम का इसरार करो, हदीस मुबारक में आया, मैं कल पढ़ रहा था जोर के बाद जुमे के बाद। तो अब यह है कि इसको तकरार किया, बहुत ज्यादा पढ़ा। कुछ चीज इतनी होती है कि बहुत चीजें इसको ज्यादा पढ़ने से वो तासीर हासिल होती है, वो तासीर मिलती है। जब वो तासीर मिलती है फिर उसको थोड़ा पढ़ने से भी वो कमाल, वो काम फौरन हो जाता है। अनमोल खजाने से, अनमोल खजाने से दोस्ती करें और अनमोल खजाने से अपना ताल्लुक बनाए। ये मसनून अमल है, कुरान और सुन्नत से साबित अमल है और इसके अंदर बड़ी तासीर है। पूरा वर्ल्ड, पूरा वर्ल्ड, आप में से कितने ऐसे बैठे होंगे जिनको अनमोल खजाने का फैज मिला होगा? कोई है फायदा पाने वाला अनमोल खजाने का फायदा? आप बैठे हैं, आप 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 आप, आप। हाँ बताएं। ऑस्ट्रेलिया के लिए अप्लाई करना था, पैसों की जरूरत थी। कितने पैसे? 15 लाख। 15 लाख। ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने जाना था। कितनी उम्र है आपकी? 21 साल की उम्र है। पैसों की जरूरत थी, पढ़ना शुरू किया। कहाँ से आए? गुजरात से। और अल्लाह ने 15 लाख का इंतजाम कर दिया। आप क्या बता रहे? स्कूल के प्रिंसिपल हैं। एक जमाना था सब घर में सब कुछ था, सब कुछ छोड़ दिया और एक वक्त आई कि किराए के पैसे भी नहीं थे। तो कहीं से अनमोल खजाना, कहीं से अनमोल खजाना मिला 2004-5 के बाद। उसको पढ़ना शुरू किया, पढ़ते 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 अल्लाह ने आहिस्ता आहिस्ता 2-3 साल के अंदर 2-3 साल में अल्लाह ने रिस्क में बरकत दी। अनमोल खजाने की बरकत से, रिस्क भी, ओहदा भी, इज्जत भी, वकार भी और अल्लाह का नाम भी। और कौन बता रहा था? हाँ, और बताएं, कौन बताएगा? और अनमोल खजाना कमाल की चीज है। हाँ, मेरी वालिदा साहब, अपने वालिदा माता था, उनको बीमारी हुई और डॉक्टर ने जवाब नहीं दिया था उनको। वो दो मरतबा अपना आगरा खान अस्पताल में एडमिट हुई और फिर बाद में उन्होंने दोनों ऑपरेशन में एडमिशन लेते रहे, उनके फेफड़े खत्म हो गए। अनमोल खजाने की बरकत से अल्लाह ने कर्म कर दिया, सुभान अल्लाह। हाँ जी, मैंने इसलिए किया हुआ है और उसमें यह हुआ था कि मैंने दो पेपर एक पैसे दिए नहीं थे, तो फीस वापस मिलनी थी, तो फीस वापस मिलने के लिए एप्लीकेशन दी जानी थी जो कि 800 एप्लीकेशन जमा होनी थी, जमा में 800 होनी थी, जिसमें 40 को फीस वापस मिलनी थी। सर मेरी एप्लीकेशन को उन्होंने 800 में फीस कर नहीं करा था, वो यानी कि मिलनी वापस 40 होती। बड़ी धंधे से मैंने एप्लीकेशन दी और बड़ी मुश्किल से, मतलब उन्होंने कहा कि आप रख रहे हैं पास, तो उन्होंने अल्लाह ने गैर से ऐसी मदद की कि ऐसे अटेम्प्टी होगी और मुझे पैसे भी वापस मिल गए, 25,000 का था, 200 फॉर्म भी पता था उसमें। और दूसरा ये फायदा हुआ कि इसकी के दौरान मैंने ये पढ़ा और अल्लाह के करम से जो मैंने चाहा वही पेपर में आया, ये बड़ा अलग बात करने वाला है। हाँ, जो चाहा वो पेपर में आया, यानी कि मेरी तारीख जो मैंने तैयारी की और जो चीजें छूटी थी वो नहीं आई,
और पेपर हालांकि थे जो मुश्किल भी थोड़ा टाइम किया, लेकिन उसमें बहुत अच्छे मार्क्स आए। मार्क्स बहुत अच्छे आए। अनमोल खजाने की बरकत से जिंदाबाद। और बताएं। स्वामी गर्मियों की छुट्टियों में 3 महीने की तकरीबन, तो उसमें जब पानी था मैं, तो मैंने सारा चीजें दौड़ लगाना पड़ा, उसके साथ 3 से 4 घंटे सुबह शाम पढ़ा, तो ये तकरीबन 8 से 10 घंटे पढ़ लेता था। उसकी वजह से जो इंटरव्यू दिए थे स्कॉलरशिप के, उसमें मेरा नाम भी आया था। हाँ, स्कॉलरशिप के लिए कितने पैसे मिले फिर? 73,000 मेरे पास ले आया उस दिन। 73,000 73,000 कितने थे? 50 रुपए। मुझे कहने के लिए आप ले लें, फिर मैंने 50 रुपए ले लिए थे। कहने सारा ले मैं, लड़का बंदा माल तुझे मिला है खा पी, फिर 50 रुपए मैंने ले लिए थे। वैसे देने मुझे चाहिए थे। अनमोल खजाने का अल्लाह ने मुझे जरिया बनाया, तो मुझे ले लेने चाहिए थे। अगला फिर तू लेता, पहली किस्त मेरी अगली तेरी। और बताए जी, हैं? अगले साल नहीं मिलेगा, फिर तो मेरी नियत में कोई कमी बेशी होनी चाहिए। अच्छा जी, और बताए जी। ये दे दो जल्दी करो। हाँ जी, अनमोल खजाने की बरकत से ना, अनमोल खजाना नंबर और 1-2 से मेरे बीए के पेपर थे और वाला फोटो तैयारी नहीं हो। हाँ मौलाना, ठीक है। और इसके पढ़ने से ना जो है लाजवाब है। हाँ जी बताओ बताओ। जो भी सबक बोलता था वो सवाल आ रही, यही आना वो भी सवाल पेपर से, जो भी मैंने किताब का पेज खोला वो भी सवाल है अनमोल खजाने की बरकत। और अल्लाह तला का बहुत बहुत ज्यादा तल्लुक और अल्लाह तला की चाशनी, उसकी मोहब्बत बहुत मिली। और बताएं जी, कौन बताएगा? दे उधर माइक दे, वो उधर दे दे, आप इधर दे। हाँ हाँ, भाई आप ना करें ना, आप ना छेड़े इसको। हाँ, 3 साल हो गए मुझे सर्कल, करीब 2 नंबर। अच्छा बोलो अल्लाह वाले। 3 साल से हम सर्कल 2 नंबर पर जाने पड़ रहे हैं। हाँ, मुझे ये हुआ है कि मेरे घर में हर वक्त टेंशन लड़ाई वगैरह रहा करती थी, और इसके पढ़ने से घर में ना सुकून आ गया। और दूसरा ये कि जो भी दम करवाने के लिए घर पे आ जाता है तो अल्लाह ताला से शफा देता है। आप दम कर देते हैं जी? हाँ माशाल्लाह। पहले एक बच्ची आई, 6 साल की बच्ची थी, और 6 साल से उसे बुखार था, और वो इलाज खुराक आगे वो लोग थक गए थे। तो मेरे पास आए तो मैंने 2 अनमोल खजाने सुबह शाम सात दिन दम किया पढ़ के, तो अल्लाह का शुक्र है कि उसे उसका बुखार खत्म हो गया। माशाल्लाह। और सुबह के टाइम मेरे बच्चे 2 बजे स्कूल जाते, बेटा एक बेटी, तो 2 अनमोल खजाने पढ़ के तो मैं सब घर वालों को बच्चों को दम करता हूँ, और फिर उसके बाद बच्चे स्कूल जाते हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि बच्चे पढ़ाई के अंदर अच्छे जा रहे हैं। और कोई फायदा पाया अनमोल खजाने का? अच्छा जी, और बताए। पहले मैं छोटी फर्म का एम्प्लॉय था, वहाँ पे कुछ पहले क्या थे एम्प्लॉय था, काउंटर था, काउंटर जी जी स्टूडेंट की स्टडी कर रहा हूँ। तो पहले छोटी फर्म में एम्प्लॉय था, तो वहाँ का माहौल कुछ साझगार नहीं था, परेशानी थी उसके रूप में। ये 2 अनमोल खजाना आपसे मिला पढ़ने को, तो जब परेशानी के आलम में हर प्रश्न माल के बाद पढ़ता था, तो अल्लाह ताला ने करना ऐसा किया कि अचानक ही जॉब की ऑफर हुई निशान रूप पे, तो अल्लाह का शुक्र है कि आज मैं अच्छे मुकाम पर हूँ। क्या सैलरी है? 20,000। हाँ, अनमोल खजाना पढ़ा, बहुत अच्छा। और बताए। हाँ जी, ये पीछे माइक है आपका। अस्सलाम वालेकुम। 9 साल उम्र है उसकी, तो उसकी दूर की लड़ाई का मसला था, उसको बिल्कुल नजर नहीं आता था। दो मुल्क जाने अपना देख तुम और अदनान का जो मल्ला वो आपने बताया था, उसी उसको अल्लाह तला ने 1 माह के अंदर जो है शिफा दे दी। और बताएं जी।
अपने रिसारे में ये हवाले से पढ़ा तो मैं अपने भाई को ये रिसारा दिया, उसने इसमें से पढ़कर उसके फादर अंदाजे जो मिट्टी के थे तो 3 साल से और मुसलसल बेरोजगार थे और उसके कागजात नहीं बन रहे थे, वहां की रिश्ते थी वो भी नहीं बन रही। तो मेरे भाई ने अपनी मदर अंदाजे कहा कि आप उनके लिए पढ़ लें, उनके महीने 2 महीने के अंदर कागजात ही बन गए, उनसे रोजगार मिल गया। उसके बाद उनकी बेटियों के रिश्तों का रास्ता था, उसके लिए भी पढ़ना शुरू किया। वो भी 3 रिश्ते जो है तो बहुत जल्दी बहुत संतुष्ट सरकार ने अनमोल खजान में बदलो के अनमोल खजान में बदलो के इतना तैयार कर लिया। हाँ जी, इनका इतना कहीं मेरी बच्ची थी जी तो 2.5 साल की, वो बीमार हो गई, अचानक उसकी जो है ना करते अचानक जो है ना उसकी दूसरा टांगे को चलना हरकत करना बंद हो गई। फिर ऐसा हाथ हमने उसको चेक करवाया भावलपुर जो कैंप है, उन्होंने उसकी जवाब दे दिया। उन्होंने कहा कि भावलपुर का दे रही, क्या मैं भावलपुर ले गया तो उन्होंने कहा हुआ शायद आपकी मदद से, उन्होंने कहा कि इसको CDG की दीवार जा गई है, CDG की दीवार जा चुकी है और इसको टीका इसका 1.5 लाख रुपए का और वो और जो वो टीका बाहर के मुझसे बनवाया जाता है इधर पाकिस्तान से टीका नहीं होता और 24 घंटे के अंदर अंदर आप ले जाकर काम करें और उसको टीका लगवाया। अगर ये टीका नहीं लगवाएंगे तो उस बच्ची जो है ये बच जाएगी। खैर मैं वापस आया इधर उधर से कोशिश की कि कर्जा दिया कोई आपकी कथाएं कोई आराम कीजिए, और 24 घंटे के अंदर एक दो खाल चेक मैंने आप जेब में डाल दिया, किसी को दे देंगे और पैसे का इंतजाम किया। 1.5 लाख रुपए का इंतजाम करके जब मैं भागलपुर गया तो वहां और मेरी वाइफ के पीछे से अनमोल खजाना का जो है जब किया ऐसा किया कि अल्लाह पाक ने जो है वो टीका लगवाने की जरूरत भी नहीं आई, पैसे हमारे बच गए और हमारी बच्ची की तंदुरुस्त होगी और अल्लाह के फजल से आपकी गांव से आप जो हमें वजीफों बताया अल्लाह तला आप जान बरकत डाले, ऐसा हुआ कि मेरी बच्ची अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त होगी और मैं 1 लाख के टीके से बच गया। और मैं और बताएं माइक दें इधर दें इनको, इधर से कौन बताएगा और आप बताएंगे, इनको दें उधर इनको माइक दे दें। हाँ मेरी वाइफ डेली अनमोल खजाना पढ़ती है तो गांव के औरतों को बताया, कुछ वक्फा दें वक्फा दें हाँ। गांव की औरतों को कुछ बताया कि आप अनमोल खजाना पढ़े, उनको उम्र का बड़ा शौक था। अरे गुजरात की बरकत से अभी 11 बंदे ने 13 तारीख को 11 औरतें जा रही है अनमोल खजाना पढ़ने की बरकत उम्र पे जा रहे हैं और मेरी बेटी जो है मुस्कुराती रहती है हर वक्त, जब उसको थोड़ा होती है तो अनमोल खजाना पढ़ना बस 1 मरतबा पढ़ते हैं, ज्यादा से ज्यादा 3 मरतबा पढ़ते हैं तो बस नींद आ जाती है उसको। हाँ आप बताएं। सलामुअलैकुम, मेरे बच्चे की बीमारी थी ना क्या बीमारी, अच्छा बीमारी तो मेरे भजन के सिवा जो शब्द था आती थी ना, तो इसी वजह से मैंने अनमोल खजाना मठू पढ़ा रात को पढ़ा जो ही पढ़ा नहीं लिखना चाहिए समझ नहीं आज। माइक को दूर रखें फिर बताएं, दूर रखें थोड़ा सा आहिस्ता ठहर के बोलें, जर मकवा बीमारी थी ना नफ्सियात की बीमारी थी तो मैंने अनमोल खजाना नंबर 2 शुरू किया, जब से रात को शुरू किया फिर डर के बीमारी अल्लाह ने पा ली। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह, कम से खबर। हाँ जी और बताएंगे कौन बताएगा। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह एक साल से महमूद है बहुत मोहल खजाना पढ़ने का, तो किसी भी काम करते मैं रजा करता हूँ खुद बखुद हो जाता है, किसी काम का दिल में इरादा करता हूँ खुद बखुद हो जाता है। और बताएं कौन बताएगा जी, इधर कौन बताएगा, आप उनको माइक दे दें। जिसको नहीं बताओ, और एक बात बताऊं आपको, ये आपकी आवाज पूरे वर्ल्ड में जा रही है और पूरा वर्ल्ड परेशान होता है। वो कहते जी आपके लोग जो छोटी छोटी बातें बताते हैं ना उनको तो पता नहीं, लेकिन हमें तीर की तरह लगती है और हमारे काम बन जाते हैं और हम उस अमल पे लग जाते हैं। आप बताएं और आपकी वजह से कोई अमल पे लग गया और उसके मसले हल हुए और उसकी परेशानियां दूर हुई
तो आपको तो घर बैठे अल्लाह सारे काम आपके खुद कर देगा। मेरे बंदे तूने इसका काम किया, ले तेरा मैं करता हूँ। बताएं और बताएं। हाँ जी, ओ जी हमारा नेट जो है ना उड़ गया है, सब कुछ हो गया। असल में ट्रैफिक हमारी इतनी ज्यादा है, पिछले 6 महीने का सारा डाटा, सब चीज छुट्टी, लेकिन अल्लाह के फजल से पहला पड़ा हुआ था, फिर वो हमारा जो गुलाम सर्वर था, वो गुलामी करना छोड़ गया, वो खुद सर्वर बन गया। हमने कहा ना गुलाम सर्वर रहे। हाँ जी, हाँ जी, और कौन बताए? जी नाम से मैं फजर के बाद कुरान पाक की तिलावत कर रहा था, तो मेरी बहन की सहेली वाली वो पांव रही, कहीं मैं छत से मार पड़ी थी, मुझे ऐसा लगा कि कोई जैसे मकान का दुपट्टा मेरे को गिरा हो, और एक बिलोरी आंखों वाला कोई बंदा मैंने देखा खोरा हुआ, उसके बाद मेरे दिखा सांप में शुरू हो गया। तो मैं मुझे तो समझ नहीं आया कि मैंने वो अलवर खान की याद है हर मार पर पढ़ता हूँ, मैंने पांच मतलब एक दफा दम किया उसे, तो फिर मैंने पूछा कि आप फर्क पड़ गए, पहली दफा में उसके नाम भी फर्क पड़ा, इसी तरह मैंने पांच दफा जब दम किया वो कहने बिल्कुल ठीक, मैं ठीक हूँ और वो बिल्कुल ठीक हो। इसी तरह एक हमारे मोहल्ले में एक बच्ची थी, तो उसके जिन्नात आए, तो उन्होंने मुझे बुलाया, तो मैंने उनको कहा कि उसके भाई को कहा आप तो ऐसा करते हैं नाम है, तो तीन कमरे थे, तीनों में नाम दिलवाया, और उनके औरतों को मैंने कहा कि यार मैं सुना दे रहे इसको पढ़ने, मैं तुझे नहीं पढ़ना बैठा, तो मैंने कहा आप हम सुना पढ़ते ठूके, और फिर भाई को कहा कि आप का नाम पढ़, उन्होंने ये मन किया था, उसके बाद अच्छी बार अपने लेवल के बैठे। और कोई फायदा? और बहुत सारे इस तरह की बात है, काफी सारे माशाल्लाह बहुत अच्छा, पहले आपने बहुत सारे मुझे सुनाने अच्छे किए, मैं मतलब पूरे गाँव में माने दिया सबको, और तब से ये हम जारी है। हाँ जी, आप बताइए। चला उनका से नहीं गाँव में रहा, और कराची से मेरा लिया सालों के, इसके अलावा सीनियर जो है साफी हूँ 92 से, इसके अलावा साफ मैंने एम ए भी किए, तो अब पिछले दिनों मेरा ये धन ज्ञान हमारे गाँव के हवाले से, अब कभी मैंने सारा मेरी वहाँ देखा, तो उसका मैंने मुताला किया वैसे तो सच्चा नहीं, उसके बाद में फैसलाबाद आया, तो मैंने कहा जेल चौक पर मेरे को बैठा हुआ था इस साल के बाद बात के, और तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग के लोगों का आपस में ये कारकुनों का कलेश था, तो अब कभी मेरे हाथ लगा, तो मैंने जो कलेश के बजाय वो रिसाला पढ़ना शुरू किया, और वो 4 घंटे के अंदर मैंने पूरा रिसाला जो खत्म किया, तो अब वो साल बाद मुझे जो कह रहे मेरा झटका है शहर में, और आपने बैठ के अपना मुस्लिम सर के पढ़ने हैं ना, तो मैं उसको वो भूल गया, और अब कहीं के अंदर वो हल किया, और मैंने दर्जों रिसालों का मुताला किया और इसके अखबार का रसाई का, लेकिन उसमें मुझे जो इंतहाई जो है वो मजा आया, तो मैं कल जिया जो शहर साहब से मिले की खबरें सेमिनार था, तो रायगढ़ से मैं वहां पर आया अपना वो सेमिनार अटेंड मैंने किया, उसके बाद वहां से मैं रायगढ़ वापस जा रहा था, तो रास्ते में मैंने ये इनके तो जैसे ही मदन से मैं मुड़ा, तो मैंने अफ्री का बोर्ड देखा, मैं गाड़ी से उतर गया, तुम्हारे उतरने के बाद मैं यहाँ पर आया आपके पास, तो इनकी अफ्री में जैसे आया कि वो ऑफिस जो था वो बंद हो चुका था, उन्होंने कहा कि आप नहीं उतर आए, फिर मैंने इरादा जो है वो बनाया कि मैं अभी अफ्री आऊंगा अनमोल खजाने के बारे में अगर कोई, तो उसके बाद जैसे ही अपना अफ्री में जैसे मैं यहाँ पर आया, तो अफ्री का दफ्तर जो है वो बंद हो गया बराबर में जो चर्च का, तो वहाँ एक जन सभी के हिसाब से मैंने बोर्ड एप्लीकेशन के बारे में कमेंट किए, और होने के बाद फिर मैं वापस आने लगा, अचानक मैंने देखा कि तस्वीर खाने का जो ऑफिस है वो खुला हुआ है, मैं हैरान हुआ कि इस तरह भी इसका रास्ता है, मैं अंदर आ गया, आने के बाद मैंने उनसे वो मालूम वगैरह की, कहा कि इसमें साहब से जो है वो मिले आप,
तो मैं नाम रुक गया, तो बिस्तर नहीं थे मेरा पास, तो मैंने फिर तस्वीर वगैरह पढ़ी यहाँ पर, और पढ़ने के बाद मैंने ये बिस्तर मिल गया अल्लाह की तरफ से मुझे, और फिर उसके बाद मैंने वो किया, तो मुझे ऐसा वो महसूस हो गया कि यहाँ एक काम हो रहा है बकायदा। तो अनमोल जो खजाना मैंने ये पढ़ा तो नहीं रहे थे, लेकिन दिलचस्पी मुझे यहाँ पैदा हुई, अब मैं उसका इशारा जो वो जरूर मुताबिका। और बताएंगे मैं आई आपसे 20,000 उसके बाद मेरी बेटियां पढ़ते हैं, उसी साल में हमें अल्लाह तला हासिल किया उम्रे का, उसके बाद वो जो हमने अपने खत को अमल किया था उसके दूसरे साल का बताया जो मेरे अफसर थे अटक के सीनियर जिनके पास आ गए थे, उन्होंने हमें आपकी दोबारा उम्र के लिए जा रहे हैं तो आप ध्यान होते अल्लाह तला ने 2 सालों के 2 हजार कर रहे हैं थे लोग पढ़ते। सुभान अल्लाह। हाँ जी और बताएं जी, इन्हें दे दें ये माइक, इन्हें दे दें, और कौन बताएगा जी, हाथ खड़ा करें, दूसरा माइक इन्हें दे दें। हाँ जी आप बोले। वो कैसे वो पढ़ती है, कहाँ से आए? अच्छा वालदा पढ़ती है, तो उसका कोई फायदा कैसे? बरकत है, कोई बरकत की वजह हमें पता चले, कोई वाकया सुनाए, क्या बरकत आपने महसूस की वालदा ने? आप कहते हैं मैं यहाँ मौजूद हूँ, क्या मकसद? मोटिवेशन एक और दूसरा ये है कि खाने पीने में चीजें बरकत है, और अक्सर जब वो कोई खाना पकाती है, रोटी पकाती है, तो उसके ऊपर अल्लाह लिखा होता है, कसर से दौर वक्त लाना पड़ती है, इसके अलावा बाकी चीजों में बरकत है, और उसी बरकत की वजह से मैं यहाँ आपके सामने मौजूद हूँ उनकी दुआओं की वजह से। माशा। हाँ जी और कौन बता रहे? हसन जी, मेरा बेटा है हसन 6 साल का, तो उसके ऊपर मुसलसल जब से पैदा हुआ तो दो मरतना दम कर रहा हूँ, तो उसकी वजह से वो चोट नहीं लगती और बीमार भी नहीं होता ज्यादा, और दूसरा बेटा है उससे छोटा है 2 साल, उसको 4 साल है, उस पर भी ये दम कर रहा हूँ, तो वो भी अलहमदुल्ला ना उसकी चोट लगती है और ना वो बीमार होता है। चलो जी अल्लाह पर का तता फरमाए, अनमोल खजाने की बड़ी बरकत है, बात खत्म कर रहा हूँ मैं, आपसे इतनी दरखास्त है कि अनमोल खजाने से दोस्ती लगाए। देखें ये अनमोल खजाने में के फायदे बहुत थोड़े आपको मिले, लेकिन बहुत कमाल के मिले, पूरा वर्ल्ड, पूरा आलम, पूरी दुनिया, लाखों इंसानियत अनमोल खजाने से अपने मसाइल, अपनी मुश्किलात, अपनी उलझने और अपनी परेशानियों में मदद ले रही है। आप भी हजरात, आप हजरात इसको एतमाद से पढ़ें, पूरे यकीन से पढ़ें और पूरी तवज्जो से पढ़ें और पूरी दिल जमी से पढ़ें, इंशाल्लाह इस पे अल्लाह पाक की मदद आपके साथ है। अब हम बैठ के जिक्र करेंगे, जितनी तवज्जो से, जितना ध्यान से और जितना इस मजने के साथ मिल के कोई जिक्र करेगा, उतनी उस पे रहमत, बरकत और उसकी मुश्किलें और परेशानियां उसके लिए हल होंगी। यकीन के साथ जिक्र करना है, किसके साथ? और एक बात याद रखें, ये जो जवान है ना इस मजमे के साथ, अब आप आ जाए, अब यूं समझ लें कि मक्खन निकलने का वक्त है, और यूं समझ लें कि अब असल खैर बटने का वक्त है। अब जरा मिलके, जितना मिलके बैठेंगे, जितना करीब करीब बैठेंगे, और अल्लाह के जिक्र को अल्लाह के ध्यान के साथ करना है। किसके साथ करना है? किसके साथ करना है? जिक्र किसका? अल्लाह का। और ध्यान किसका? ध्यान किसका? अल्लाह के जिक्र को अल्लाह के ध्यान के साथ, पूरे यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, पूरे एतमाद के साथ, पूरी दिल लगी दिल जमी के साथ अल्लाह के जिक्र को करना है, अल्लाह के जिक्र को। और फिर मुराकबा जो करना है उसके बाद, तसव्वुर यह हो कि अर्श से अल्लाह जल्ला शानहु का नूर मेरे दिल पे आ रहा और मेरा दिल अल्लाह अल्लाह कह रहा। इस तसव्वुर को दिल से दोहराना है, जुबान से नहीं दोहराना। थोड़ी देर तसव्वुर करें, फिर तसव्वुर करें,
یہ ایک مشق ہے، گھر میں جا کے اس کی مزید مشق کیا کریں، روزانہ 10 منٹ لے لیا کریں، 5 منٹ لے لیا، روزانہ مشق کیا کریں، اس یقین کے ساتھ اس کو توجہ سے کرنا ہے. اور پھر جن حضرات کو وضو ہو، پھر دعا کے بعد اشراق کے نفل پڑھنے، ہاں پہلے ناشتہ، فوراً ناشتہ تیار ہوگا، 2 نفل مختصر سے پڑھ کے یا بعد میں پڑھ لیں، تو انشاءاللہ اب آپ ذکر کریں گے تو یقین کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، دل کی گہرائیوں کے ساتھ، اندر کے درد کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، کریں نا ذکر اب. ہاں ایسی بے چینی، ایسی بے تابی ہو کہ بس کہ اللہ مجھے اپنے نام کے لیے قبول کر لے، اور میری زبان کو اپنے نام کے لیے قبول فرما لے، اور میرے دل کی دنیا کو اپنے نام کے لیے قبول فرما لے. کریں گے نا ذکر، اللہ پاک برکت دے. ہمیں خیر میں برکت دے دے، اور برکت میں برکت دے دے، دنیا آخرت کی ساری خیریں متوجہ فرما، ہر شر سے حفاظت کا نظام بنا دے، جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگا عطا فرما، بن مانگے صدا عطا فرما، یہاں آنے والے کسی کو خالی نہ بھیج، ہرا بھرا بھیج دے، جھولیاں بھر دے، دنیا بھی دے دے، آخرت بھی دے دے، ایمان بھی دے دے، اخلاق بھی دے دے، اخلاص بھی دے دے، عافیت بھی دے دے، دنیا آخرت کی خیروں کو متوجہ فرما. نستغفرک و نتوب الیک، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ و اہل بیتہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. ناشتے کے لیے